ऑटोक्लेव और वैक्यूम लीक टेस्ट, सेफ्टी और एफिशिएंसी का बेहतरीन जोड़ा। सबसे पहले सील और सिस्टम की इंटेग्रिटी। आपके ऑटोक्लेव का चेंबर और सील पूरी तरह लीक प्रूफ होने चाहिए, सही वैक्यूम और प्रेशर मेंटेन करने के लिए। कोई लीक नहीं, कोई चिंता नहीं। अगला, स्टेरिलाइजेशन इफेक्टिवनेस। अगर वैक्यूम सही से नहीं बना तो स्टीम इवनली पेनिट्रेट नहीं करेगा, मतलब इनकम्प्लीट स्टेरिलाइजेशन हेल्थ केयर में ये बिल्कुल नहीं चलेगा। सेफ्टी एश्योरेंस भी बहुत जरूरी है। लीक से सिर्फ स्टेरिलाइजेशन फेल नहीं होता, ये इक्विपमेंट को डैमेज भी कर सकता है और ऑपरेटर्स के लिए भी खतरनाक हो सकता है। और हाँ, रेगुलेटरी कंप्लायंस। फार्मा और हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज में VLT जरूरी है ऑटोक्लेव्स को वैलिडेट करने के लिए। तो वैक्यूम लीक टेस्ट ये सुनिश्चित करता है कि आपका ऑटोक्लेव काम करने के लिए तैयार है, कंटामिनेशन को दूर रखता है और सेफ्टी का ध्यान रखता है। स्टे शार्प, स्टे सेफ।